بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد من أحكام الخطبة وآدابها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء صدق اللہ العظیم. عزیز بزرگوں, یہ جو باب آج جس موضوع پر بات کرنی ہے وہ ہے دراصل خطبہ کے آداب اور اس کے احکام کیا ہے. خطبہ کس کو کہتے ہیں؟ خطبہ عربی زبان میں کہتے ہیں اصل میں پیغام بھیجنے کو, رشتہ بھیجنے کو, جس کو ہم اپنی زبان میں کاؤ, بھئی وہاں سے آیا ہے رشتہ, آیا ہے وہاں سے پیغام, آیا ہے وہاں سے بات آئی ہے, وہاں سے عربی زبان میں اس کو کہتے ہیں خطبہ. اس کی ڈیفینیشن بھی مصنف بیان کر رہے کہ خطبہ کس کو کہتے ہیں. ہی اظہار الرغبت فی الزواج بامرأة معینہ واعلام ولیہا بذلک. خطبہ کہتے ہیں اصل میں کسی متعین عورت کے ساتھ نکاح کرنے کی رغبت کو اور اس کے بارے میں اس کے ولی کو, اس کے گھر والوں کو بتلانے کو. ظاہر سی بات ہے کہ بھائی کسی جگہ پیغام بھیجا ہے تو بھائی فلاں لڑکی سے ہے نکاح کرنے کا ارادہ ہے ہمارے لڑکے کے لیے, اور آپ کو اس چیز کی ہم اطلاع بھیج رہے ہیں یا آپ کو یہ پیغام بھیج رہے ہیں, آپ اس کو قبول کر لیجئے. تو بس اس چیز کا نام ہے خطبہ. اب اس میں دو تین باتیں سمجھنے کی ہیں. بے اصولیہ ہم کیا کرتے ہیں وہ انشاءاللہ میں ذکر کروں گا. سب سے پہلی بات کہ خطبہ رشتہ بھیجے کون, کیا صرف لڑکا ہی رشتہ بھیج سکتا ہے یا اسی کو بھیجنا چاہیے یا لڑکی بھی رشتہ بھیج سکتی, یعنی لڑکی والوں کی طرف سے بھی رشتہ جا سکتا ہے. دیکھیے شرعی حساب سے اس میں کوئی پابندی نہیں ہے. لڑکا خود بھی جا کے کہہ سکتا ہے, یعنی اکلا لڑکا ہی جا کے بول سکتا ہے کہ میرا رشتہ کرنے کا ارادہ ہے, لیکن عام طور پر معاشرہ سماج اس چیز کو قبول نہیں کرتا ہے اور یہ مناسب بھی اچھا بھی نہیں لگتا ہے. ہاں کوئی بہت نیک ہے دیندار ہے تو میں آگے اس کی چیز کو ذکر کرتا ہوں. تو ہونا یہ چاہیے لیکن رشتہ طے کرنے کے اندر لڑکے والوں کی طرف سے اس کے ولی, اس کے ماں باپ, اس کے گھر والے پیغام لے کے لڑکی والوں کی یہاں جائے یا لڑکی والوں کی طرف سے پیغام لے کر لڑکے والوں کی طرف سے آئیں, تو یہ دونوں جگہ پر رشتے بھیجے جا سکتے ہیں. ایسا لازمی اور ضروری نہیں ہے کہ صرف لڑکے والے ہی رشتہ بھیجیں گے. بھائی بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ کوئی لڑکا بہت نیک ہے, بہت دیندار ہے, اب لڑکی والوں کا ارادہ بھی ہے وہاں پر نکاح کرنے کا, لیکن صرف ایک سماج کی آر کی وجہ سے کہ بھئی ہم اگر رشتہ بھیج دیں گے اور اس کی وجہ سے پھر لوگوں میں ہمارے چرچے ہوں گے, بات ہوں گے کہ کیسے بے شرمی کے لڑکی والوں نے رشتہ بھیج دیا, تو یہ کوئی بے شرمی کی بات نہیں ہے, یہ اپنی بچی کی خیر خواہی کی بات ہے. اس لیے آپ دیکھیں صحابہ میں ایسے بے شمار واقعات ملتے ہیں, خود پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اور ایسے کئی واقعات ملتے ہیں کہ جہاں لڑکی والوں کی طرف سے بھی پیغام گیا. ہاں البتہ اتنا ضرور ہے کہ فطری حیا, نیچرلی حیا جو ہے, شرم جو ہے, نزاکت جو ہے, وہ عام طور پر عورتوں میں زیادہ ہوتی ہے. اس کا تقاضا یہ ہے, اس کی وجہ سے ہونا یہ چاہیے کہ رشتہ بھیجنے میں پہل جو کرے, جن کی طرف سے رشتہ جانا چاہیے وہ لڑکے والے ہونے چاہیے, اور لڑکے والوں میں بھی لڑکے کے جو سرپرست ہو, اس کے ذمہ دار ہو, اس کے گارجین ہو, یا ان کے طرف سے کوئی پیغام لے کر جانے والے ہو تو وہ جائیں اور لڑکی والوں کے یہاں پر اس کا اظہار کر دیوے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم افضل الانبیاء, سید البشر ہے, اس کے باوجود کئی ازواج ایسی تھی جن کو آپ نے خود نکاح کا پیغام دیا, جیسے ام عائشہ کو, ام سلمہ کو, حضرت ام حبیبہ رضی اللہ عنہن اجمعین, ان تمام کو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے خود نکاح کا پیغام بھیجا ہے. حضرت ام سلمہ کا وہ مشہور سا واقعہ ہے کہ ان کے شوہر کا انتقال ہوا
और उसके बाद उन्होंने वो एक रिवायत हुजूर से सुन रखी थी कि जब कोई सदमा आवे, कोई परेशानी आवे, तो ये दुआ पढ़ते रहेंगे, अल्लाह मसाइल को हल करेंगे कि अल्लाह हमें इस अल्लाहुम्मा अजिरनी फी मुसीबति वखलुफनी खैरम मिनहा, अल्लाह इस मुसीबत में अजर दीजिए हमें और इसका बेहतरीन बदला दीजिए। बस वो पढ़ती रहती थी, लेकिन वो बार बार सोचती थी कि हमारे शौहर से बेहतर तो कौन हो सकता है। इतने नमाजी थे, इतने इबादत गुजार थे, उनके जहनों दिमाग में नहीं था मसला कि मुझे तो पैगाम नबी की तरफ से आएगा। एक दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद हाजिर हुआ और फरमाया, उम्मे सलमा अल्लाह की तरफ से ये पैगाम आया कि मैं आपको निकाह का पैगाम दूँ, तो कोई हर्ज की बात नहीं है। या बाज़ खास मौक़ों पर ज़रूरत की वजह से औरतें, औरतों की तरफ से यानी लड़की वालों की तरफ से उसके सरपरस्त अगर निकाह का पैगाम लेकर जाते हैं, कोई आर नहीं है, कोई शर्म की बात नहीं है, इस ये शरीयत में ये चीज़ पसंदीदा है। इसलिए आप देखें, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने, बुखारी शरीफ इतनी ज़बरदस्त किताब है, असहुल कुतुब बाद किताबिल्लाह सहीहुल बुखारी, अल्लाह की किताब कुरान के बाद इस ज़मीन पर सही तरीन किताब अगर कोई है तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की बुखारी शरीफ है। उसमें एक चैप्टर, एक उन्वान, एक हेडिंग जो कायम किया है, उस हेडिंग का नाम है बाब इर्ज़िल इंसानि बिन तवक्तु अला अहलिल खैर, के आदमी का नेक लोगों को अपनी बेटी या अपनी बहन का रिश्ता पेश करना, इसके बारे में ये रिवायतें हैं। और उसमें रिवायत भी लाए हैं, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का वाक़िया नकल किया है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की साहबजादी हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा, जब उनके शोहर का इंतकाल हो गया तो उन्होंने खुद हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु से कहा कि मेरी बेटी बेवा हो गई है और मैं ये चाहता हूँ कि आप मेरी बेटी से निकाह कर लीजिए। निकाह का पैगाम खुद लड़की वाले हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु लेकर गए हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु। तो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु ने कुछ दिन माजरत कर ली, कहा कि मैं ज़रा गौर करके बताता हूँ। उसके बाद जब उनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया, माजरत उन्होंने पेश कर दी, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु को पेश किया, आप कर लीजिए मेरी बेटी से निकाह। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु खामोश रहे, कोई जवाब नहीं दिया। फिर उसके बाद हुआ ये, कुछ ज़माने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने के यहाँ से रिश्ता तय हो गया हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा उम्महातुल मोमिनीन में से, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया कि असल में मैं इस वजह से खामोश था कि हुजूर के राज को मैं खोलना नहीं चाहता था, असल में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरादा था निकाह करने का। तो वाकिया लाकर बतलाना ये मकसद है अज़ीज़ बुजुर्गो इससे कि लड़के वाले भी पैगाम, तो ये तो चलता ही है, लेकिन लड़की वाले भी पैगाम दे रहे हैं तो इसमें कोई आर कोई शर्म नहीं है, इसको बेगैरती न समझे। इसलिए एक हदीस के अंदर गालिबन तिरमिज़ी की हदीस है कि हुजूर ने फरमाया कि सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो अपनी बेटी को या अपनी बहन को आपके निकाह में सामने से चल के पेश कर रहा है। वो ना हमारे यहाँ तो होता ही है कि अगर सामने से चल के पेश कर तो उसकी बातें बनाना शुरू कर देंगे, कैसा बेगैरत, उसकी बेटी का रिश्ता खुद लेके आया है हमारे पास, इंतज़ार भी नहीं करता है। बेगैरत असल में आप हैं जो उसकी बुराई कर रहे हैं, उसको तो शर्म व हया की, उसको आपका घर पसंद आया इसलिए सामने से चलकर उसने अपनी बेटी अपनी बहन को आपके लिए पेश किया है, और आप है कि उसकी मजाक उड़ा रहे हैं और उसको लोगों के सामने जलील कर रहे हैं। तो अलगर्ज़ अज़ीज़ बुजुर्गों, सबसे पहली बात जहन में ये रखें कि किसी भी जगह निकाह करने का इरादा हो, लड़के वाले तो भेजते ही हैं रिश्ता, लड़की वाले भी रिश्ता भेजना चाहे तो भेज सकते हैं, इसमें कोई आर और शर्म नहीं होनी चाहिए। दूसरी बात, تحرم خطبة المسلم على خطبة أخيه الذي أجيب لطلبه ولو تعريضا। अब देखिए, रिश्ता भेजने के अंदर होता ये है कि जिस जगह पर रिश्ता भेजा गया, भाई लड़की वालों के पास रिश्ता भेजा है एक खानदान वालों ने, लड़के वालों ने, और उस जगह पर पता है कि किसी और ने भी रिश्ता भेजा है, तो शरीयत ये कहती है कि एक मुसलमान ने जिस जगह पर रिश्ता भेजा है उसके रिश्ते भेजने के ऊपर एक दूसरे मुसलमान का रिश्ता भेजना ये दुरुस्त नहीं है, उसको नहीं भेजना चाहिए। हाँ, अगर उसको पूरा इल्म हो गया है कि इसने रिश्ता भेजकर वापस ले लिया है, अब इसका इरादा नहीं है, या लड़की वालों ने साफ मना कर दिया है कि हमें नहीं करनी है,
या लड़की वालों ने साफ तो मना नहीं किया, लेकिन उस उनका इंटरेस्ट उस खानदान में उस लड़के को देने का नहीं है, तो फिर आप रिश्ता भेज सकते हैं। लेकिन अगर एक ने रिश्ता भेज दिया है और उसके बावजूद आप रिश्ता भेज रहे हैं, अच्छा बात मतलब इसमें क्या होता है कि जिसको रिश्ता लेकर भेजते हैं वो खुद अपनी लड़की का अपने बच्चे का रिश्ता तय करके आ जाता है, तो कोई समझदार को भेजे, यानी ऐसे आदमी को अमानतदार हो इसमें कि जो बिल्कुल आपकी बात ले जावे, ऐसा ना हो कि आप ही की गीबत है वहाँ से, भाई हमें तो भेज दिया है हम क्या करें, तो आप लेकर आ गए रिश्ता, तो फिर वो बैठ के फिर उसी की जिसने भेजा उसी की बुराई शुरू कर देते, अब क्या करें उन्होंने भेजा है तो हम तो लेके आए, भाई आपको अमानतदार समझा, या तो पहले ही तौर पर मना कर दीजिए कि भाई हम नहीं ले जाते, आप में ये खराबी आप ये बुराई है तो इसलिए हम नहीं ले जाते आपका रिश्ता, ले गए हैं तो फिर उसके बाद बुराइयाँ ये है बयान करना ये चीज़ शुरू ना कर देवे। तो अलगर्ज इसमें इस चीज़ का ख्याल करें। तो सबसे एक अहम बात इसमें यह है कि रिश्ता अगर किसी की बात चल रही है, इसलिए मुस्लिम शरीफ की रिवायत है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अल मुस्लिम व अखुल मुस्लिम, मुसलमान मुसलमान का भाई है, फला यहिल्लु लहु अन यबता अला बैय अखी, उसके लिए जायज़ नहीं है कि अपने भाई के सौदे पर सौदा करे। ये भी बहुत होता है आजकल, एक आदमी ने किसी मकान की डील करी है, किसी मकान का सौदा किया, किसी फ्लैट की बात की है, किसी जगह के लेने की बात की है, कोई सौदा बताया, दूसरा आएगा बीच में कि मैं इतने ज़्यादा देता हूँ उससे कैंसिल कर ले मुझे दे दे, जायज़ नहीं है, हराम है ये चीज़, दुरुस्त नहीं होगा उसके लिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फला यहिल्लु लहु, उसके लिए दुरुस्त नहीं है जब तक कि वो उस सौदे को कैंसिल न कर देवे, फिर आप उसमें रगबत उसमें दिलचस्पी अगर दिखाते हैं उसमें इंटरेस्ट आप दिखाते हैं तो कोई हरज की बात नहीं, लेकिन जब किसी की बात चल रही है, इसलिए एक हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हराम माल खा रहा है ऐसा शख्स जो एक तो सौदा करना ही नहीं है उसको, लेकिन सिर्फ बढ़ाते जा रहा है माल को कि भाई तूने कितने में सौदा किया है कि 10 लाख में, मैं 12 लाख देता हूँ और देने का इरादा भी नहीं है, या ऐसे ही उसका सौदा किसी तरीके से ना हो तो हुजूर ने मना फरमाया। तो एक बात तो ये, दूसरी बात ये जिक्र की है वला यख्तुब अला खितबति अखी, अपने भाई के रिश्ते पर यानी किसी ने रिश्ता भेजा है तो दूसरे के रिश्ते पर रिश्ता ना भेजे, इसकी वजह से होगा क्या, दोनों में दुश्मनियाँ पैदा होगी, एक दूसरे की तकलीफ का सबब बनेगा, एक दूसरे पर जुल्म करना है खयानत करना है अदावत और दुश्मनियाँ और फसाद और झगड़ा इसकी वजह से पैदा होगा। इसलिए अगर किसी की दिलचस्पी अगर किसी खानदान में रिश्ता करने की है तो इस चीज़ का हम खास ख्याल करें कि अगर किसी ने रिश्ता भेज दिया है तो हम अपने रिश्ते को भेजने में थोड़ा सा तवक्कुफ़ थोड़ा डिले कर देवे, थोड़ा इंतज़ार कर लेवे कि भाई उनको क्या जवाब दिया गया है या उनका इरादा है या नहीं है। तो दूसरी बात, तीसरी बात ये है कुछ जगह ऐसी हैं कि जहाँ पर रिश्ता भेजना या रिश्ते की बात करना उस मौके पर वो हराम है, वो जायज़ नहीं है उस दरमियान में रिश्ता। कब यहरमु तसरीहु बिखितबतिल मुअतद्दतिल बाइन, एक औरत है जब वो इद्दत गुजार रही है तलाक बाइन की, यानी शौहर ने उसको एक तलाक बाइन दी है या 3 तलाक दे के उसको फारिग कर दिया है, तो अब ऐसी शक्ल के अंदर वो आकर उनको निकाह का पैगाम दे रहे हैं, और जिस होते ऐसे दरमियान में बहुत ज़्यादा खैरखाई वाले आते हैं कि बिचारी को तलाक हो गई है, इसके लिए हमारे पास एक बेहतरीन रिश्ता है, इसका रिश्ता वहाँ पर कर देंगे, यानी अभी तो लड़की इद्दत में बैठी है और उसी दरमियान में रिश्ते की बातें तय करना शुरू कर देती है, जायज़ नहीं है, दुरुस्त नहीं है उस मौके पर, यानी इद्दत में बैठी हुई लड़की के सामने रिश्ते की बात करना या रिश्ता तय करना उसके माँ बाप का ये दुरुस्त नहीं है। शरीयत क्या कह रही है कुरान मजीद में है वला जुनाह अलैकुम फीमा अर्रस्तुम भी, हाँ इशारे इशारे में बात कर सकते हैं, खुल के नहीं, वो लड़का है इसका रिश्ता वहाँ कर देंगे, बस ये जैसी इद्दत में उठ जाए, बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि टसल में तलाक होती है और माँ बाप इद्दत में कैसे तय कर दे, यानी कोई गुस्से गुस्से में तलाक हुई मिसाल के तौर पर, और होता भी है मिसाल क्या ऐसा होता भी है, सुना भी है हमने ऐसे वाकिया कि गुस्से गुस्से में तलाक हुई किसी के दरमियान में और लड़की का बाप चैलेंज करके जाता, अभी इसकी इद्दत पूरी नहीं होगी उससे पहले देखना इसका रिश्ता तय कर देंगे, तो जाहिर सी बात रिश्ता कब तय करेंगे, इद्दत में ही तय करेंगे, जो जायज़ नहीं है जो दुरुस्त नहीं है। हाँ इशारे में बात कर सकते, जैसे किसी जगह कोई अच्छा नेक लड़का हो
तो बस उनके सामने सिर्फ ये, वो बहुत अच्छा लड़का है, नेक लड़का है, ये नहीं कह के भाई उससे शादी कर लो, वो नेक लड़का है, वहाँ ख़ानदान अच्छा है, इशारे इशारे के अंदर कह सकते हैं, खुलकर तस्किरा इसका न किया जाए। और अगर कोई औरत ऐसी है जो तलाक रजई की इद्दत गुजार रही है, शोहर ने एक तलाक दिए रजई, तो उसके सामने तो रिश्ते की बात भी करना और किसी भी शक्ल के अंदर बात करना वो बिल्कुल हराम है, हराम है, हराम है, क्योंकि वो तो अभी उसके निकाह में चालू है। अगर शोहर कल आके यूं कह देता है कि मैं इसको निकाह में वापस कंटिन्यू करता हूँ, रुजू करता हूँ, तो वो उसके निकाह में आ जाएगी। अब उसी औरत को आप निकाह के अंदर, तलाक के रजई के अंदर उसके सामने बात करें, तस्किरा करें, तो अभी तो वो उसके निकाह में बाकी है, जब इद्दत कंप्लीट हो जावे उसके बाद सारे मसाइल हैं। तो ये दूसरी बात ये जहन में रखे कि जहाँ पर रिश्ता भेजा जा रहा है तो वहाँ जो जो जिस औरत को तलाक हुई है, तलाक बाइन है या तलाक रजई हुई है, उनको रिश्ता न भेजे या इसी तरीके से उसके सामने रिश्ते की बात न करे। खैरखाही खैरखाही तक हो, उसको तसल्ली दे वे जिसकी तलाक हुई है, जिसके शौहर का इंतकाल हो। आमतौर पर शौहर के इंतकाल में ये बातें नहीं होती शादी करने, तलाक के जब मसाइल होते हैं, तलाक जब औरत को होती है उस मौके पर बड़ी खैरखाइयाँ होती है। तो खैरखाई शरीयत की हदूद और लिमिट में रहते हुए करे, तो शरीयत की हदूद से बाहर ना हो जावे ऐसे मौके पर। तो अलगर्ज़ ये तीसरी बात। चौथी बात ये है कि अब अगर रिश्ता किसी जगह भेजने का इरादा है या किसी जगह भेजा है, तो अब लड़के और लड़की वाले अगर किसी से मशवरा कर रहे हैं, जैसे मिसाल के तौर पर लड़की वाले अपने किसी रिश्तेदार से, अपने ताल्लुक़ वाले से मशवरा करें कि भाई फलां जगह से मुझे रिश्ता आया है, तो उसकी तहकीक, उसकी इंक्वायरी किससे करें, और जिससे इंक्वायरी की जा रही है वो किस तरीके से उनके सामने बयान करें, चाहे लड़की वाले या चाहे लड़के वाले, कि वो भी लड़की के बारे में तहकीक कर रहे हैं या लड़की वाले लड़के के बारे में तहकीक कर रहे हैं। शरीयत ये कहती है मन इस्तुशीर फी खातिब औ मखतूबा वजब अलैही अन यज़कुर मा फीहिमा मिन महासिन व मसावी, कि जब किसी से किसी रिश्ते के बारे में, चाहे वो लड़की का हो या लड़के का हो, मशवरा किया जावे, तो उस पर वाजिब है कि उन दोनों में जो ऐब हो, जो बुराई हो या जो अच्छाई, जो खूबी हो, वो उनके सामने खुल के बयान कर देवे। गीबत नहीं होगी ये, किसी बुराई बयान करे। वला यकुनु ज़ालिका मिनल गीबा, ये गीबत नहीं है, बल मिनन नसीहा, बल्कि ये नसीहत है जिसकी शरीयत में तरगीब दी गई है। शरीयत इसको कह रही है कि इसके मुतालिक मशवरा किया करो। हदीस पाक में है कि एक मरतबा हजरत एक औरत है जिनका नाम है फातिमा बिनत कैस, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आई मशवरा करने के लिए कि हुजूर मेरा जी ये चाहता है कि निकाह मैं मुआविया से करूँ या अबू जहम से करूँ। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुआविया वो बखील है, उनसे मत करो, और अबू जहम उनकी लाठी उनके सर पर रहती है हमेशा, यानी बहुत मारते हैं। और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक काम करो, तुम जो निकाह है उसामा बिन जैद से कर लो। देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो मशवरा करने के लिए आई औरत रिश्ते के बारे में, तो जो बात थी हुजूर ने बिल्कुल साफ साफ बयान कर दी। तो इस चीज़ का हम खास तौर पर ख्याल करें। तो मैं एक दो तीन बातें इसके बारे में जिक्र कर दूँ कि जब जिससे मशवरा करे, अच्छा किसको पूछे भाई, लड़की वाले किसको पूछने के लिए जावे, भाई जिसको भी पूछे, चाहे वो पड़ोसी से पूछ रहे, उनके घर वालों उनके फैमिली से पूछ रहे हैं, या उनके दोस्तों में किसी की तहकीक करवा रहे, ख़ानदानों में पूछ रहे हैं, तो सबसे पहले तीन चार चीज़ें उन लोगों में देख ले। नंबर एक, जिससे पूछ रहे हैं वो दीनदार हो, दीनदार हो, उसको खौफ खुदा हो। वरना आम तौर पर होता ये है कि ये सारी चीज़ों की तहकीक किन से होती है, जो महल्ले के अंदर निवरी बैठी होती है, जिनका कोई काम नहीं होता, सब बात इधर की उधर करनी होती है, उन्हीं से तहकीक होती है। और वो चार पांच साथ में मिला के ऐसी बातें कहती है कि वो रिश्ता आया हुआ अभी रिटर्न चला जाता है। तो दीनदार से करे, ऐसी औरतों से करे या ऐसे मर्दों से करे, ऐसे लोग कि जिनको खौफ हो कि भाई किसी का घर तोड़ना या किसी के बारे में गलत बयान ही करना कितना बड़ा गुनाह है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, समझदार हो, क्या कहाँ कैसी बात बोलनी है। अभी आए हैं, अभी तो सिर्फ रिश्ता पूछने के बारे में आए हैं, तो कैसी कैसी बात बोलनी हो, यानी समझदार हो, यानी अकल हो, थोड़ी अकल से पैदल ना हो, एक दूसरी चीज़। तीसरी चीज़, तजुर्बाकार हो,
ऐसे नहीं कि कोई नौजवान से ही, भाई लड़का है उससे मशवरा कर लिया कि उसके मुतालिक क्या कहना, बहुत अच्छा है, तजर्बा कार हो, यानी थोड़ी कहते हैं ना धूप में बाल सफ़ेद किए हो, मतलब थोड़े बाल सफ़ेद हुए हो, उनको तजर्बा हो, दुनिया थोड़ी देखी हो उनको, क्योंकि ये इन चीज़ों में ग्राउंड रियलिटी बहुत ज़रूरी है कि भाई है क्या, चल क्या रहा है अभी। तो तीसरी चीज़ तजर्बा कार हो। चौथी चीज़ ये है राजदार हो, यानी आप उनसे मशवरा कर रहे हैं तो बेवकूफ ना हो, राजदार हो, आपकी बात को जो पूछ रहा है वो भी अमानत रखे, जिससे पूछा जा रहा है वो भी अमानत रखे। वो ना होता है कि अभी ये पूछ के गया और फौरन सीधे कि आपके वो वहां से पूछने के लिए आए थे हमने तो ये, यानी गलत बयानी ना कर देवे, सही सही बयान करे। जाहिर सी बात है अगर उसने गलत बयानी की होगी तो वो जाके बयान नहीं करे, यानी गलत बयानी करने के अंदर जो चीज उसमें ऐब है, उसमें कोई नुक्स है, कोई कमी है, उसके बावजूद आप बयान नहीं कर रहे तो ये खयानत होगी फिर आपकी तरफ से। ये खयान या तो खामोश रहे, जाहिर सी बात है छूटने वाले जवाब बहुत सारे देते हैं बाज़ लोग के भाई इतना ज़्यादा इल्म नहीं है, मैं तो रहता कहाँ हूँ इतना, यहाँ पर मैं तो फैक्ट्री में रहता हूँ, या मैं कहाँ बाहर निकलती हूँ इतनी ज़्यादा, तो मुझे इल्म नहीं है। यानी ये अगर नहीं जवाब देना है तो अगर आप बात कर रहे हैं, तस्किरा कर रहे हैं, तो बिल्कुल साफ साफ बयानी से काम लेवे। तो राजदार हो, जो आपकी बात को राज रखने वाले हो। अच्छा, खुद जो पूछ रहा है वो भी है कि नहीं, उसका भी कोठा मजबूत कि अभी जाके सीधा कहे और वामिट कर देगा, वरना बाज़ लोग ऐसे होते हैं कि उनके कोठे मजबूत नहीं होते। आप खैरखाई के अंदर अच्छी बात उनसे कहेंगे और फिर लड़की वालों को पता चला या लड़के वालों को पता चला कि भाई वो रिश्ता जो आया था वो कैंसिल हो गया, भाई क्यों हुआ, भाई ये खराब, किसने कहा, तो फौरन उनके पास पहुंचेंगे, तो फौरन हमें तो उन साहब ने कहा, तो पूरा टोला चलो फिर उनके यहाँ पर कि क्या भाई क्या है मसला, तो फिर ये लड़ाइयाँ होगी जरूर। तो पहले उनका कोटा मालूम कर ले कि भाई कितना मजबूत है, वरना ऐसा ना हो कि पूरा पोटला सिर्फ आपके घर पर आए। और इसके लिए सबसे बेहतरीन जो है वो खुद खानदान के बुजुर्ग जो है, वो बहुत बड़ी विरासत है हमारे लिए। खानदान के जो बड़े बुजुर्ग जो है, वो आमतौर पर क्या होता है आजकल रिश्ता तय करने के अंदर, जैसे घर के अंदर दादा है और नाना है, दादी है, नानी है, और उनकी उनके पोते हैं, उनकी पोतियां हैं, उनके नवासे, उनके नवासे, उनका रिश्ता तय होता है, तो उनके माँ बाप खुद आपस में मिलकर तय कर लेते हैं, बड़ों को भाई वहाँ तय कर लिया, यानी ऐसा लगता है कि इनको कोई पता ही नहीं है। चाहे माँ बाप कैसे भी हो, बूढ़े हो, दुनिया ना देखी हो, लेकिन उनके मशवरे बड़े ज़बरदस्त और बड़े कीमती होते हैं। वो बहुत तजर्बे की बात कहते हैं, एक जुमले में एक लिटी में बात कहेंगे लेकिन बहुत कीमती बात कहेंगे। इसलिए बहुत सारे काम करने के लिए जवानों का जोश और बुजुर्गों का होश चाहिए। बहुत सारे काम ऐसे होते हैं कि सिर्फ जवानों के, इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सारे सहाबा होते थे। गज़वे खंदक के मौके पर हज़रत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह अन्हु बड़ी उम्र के थे, कैसा कैसा बेहतरीन मशवरा। एक गज़वे के मौके पर सहाबा में आपस में ये बात होने लग गई कि अब तो मक्का फतह हो गया है और हुजूर मक्का में आ गए और हुजूर का असली वतन भी यही है, आपने 53 साल यहाँ पर गुजारे हैं, तो अब ऐसा लगता है कि शायद हुजूर वापस मदीना नहीं आएंगे, अब यहीं पर रह जाएंगे। और ये सब बातें जो हो रही थी वो जवान सहाबा में हो रही थी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक खेमे के अंदर सब अनसार को जमा करो, जितने भी अनसार यानी मदीना के जितने भी है सबको जमा करो, कोई मुहाजिर उसमें ना हो। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुछ बातें कही, कुछ बातें उनके सामने जिक्र की कि हाँ हाँ अब तो तुम ये भी एहसान मेरे ऊपर कि तुमने मुझे रखा है मदीना के अंदर, तो तुम मुझ पर ये एहसान जताओगे। लिखा है किताबों के अंदर कि बूढ़े सहाबा जो अंसारी थे आगे बैठे हुए धाड़े मार मार के रोने लगे कि किसने ऐसी बात कह दी। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तसल्ली दी, अन्नासु शियार वल अंसारु दिसार, लोग मेरे लिए सब मेरे लिए शियार, मेरे कपड़े की तरह है, ऊपर के कपड़े की तरह, लेकिन अंसारियों तुम मेरे लिए मेरे अंदर के कपड़े की तरह, मुझसे हमें ऐसा चिपके रहो, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, मैं वापस मदीना ही आऊंगा। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस मदीना ही गए। तो आप देखें ऐसे मौके पर कि जवान भी है और बूढ़े जो सहाबा है, जो सहाबा असहाबा तो कुल्लुहुम अदूल, सहाबा सारे के सारे अदूल है, तमाम हमारे लिए सरों के ताज है, उनके घोड़ों के नाल में लगी हुई धूल के बराबर भी हम नहीं पहुंच सकते। लेकिन ये सब बातें जिक्र करने का मकसद ये है कि हम अपने खानदान के बड़े बुजुर्ग तजर्बाकार उनसे पूछें। तो अलगर्ज रिश्ता तय करने के अंदर इन चीज़ों की जब तहकीक करें तो ऐसे मौके पर अगर कोई बात सही है या गलत है तो उसको बयान कर देवे। लेकिन सही और गलत बयान करने के अंदर ऐसे मौके पर, यानी कहीं से रिश्ता आया तो ये मौके पर उसकी बुराई करना ये गीबत में दाखिल नहीं होगा,
یہ غیبت نہیں ہے، اس لیے کہ چند جگہوں پر غیبت کرنے کی اجازت ہے کہ وہاں کی جا سکتی ہے غیبت۔ بھئی غیبت کس کو کہتے ہیں؟ کسی میں کوئی عیب ہے، کسی میں کوئی برائی ہے، اس کو بیان کرنا۔ لیکن یہ سب جگہ پر جائز نہیں ہے کہ پھر کل سے ٹولے کے ٹولے بیٹھ جاؤ کہ لاؤ چالو کرو، کون ہے اس کو ادھیڑو، کبھی کبھی اس کو ادھیڑو، تو یہ ایسا شروع نہ کر دے۔ کن کن جگہوں پر غیبت کی اجازت ہے؟ نمبر ایک، کسی نے ظلم کر دیا ہو تو اس کے ظلم کی شکایت کرنا کسی کے سامنے کہ بھئی اس سے میرا مسئلہ حل ہو سکتا ہے، تو اس کا وہ جو کرتا ہے سب بیان کر سکتے ہیں۔ جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک صحابی آئے اور کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرا پڑوسی مجھ پر بہت ظلم کرتا ہے، تو ظاہر سی بات ہے اس کی برائی ہے، اس کی غیبت کرنا ہے، لیکن وہ جائز غیبت تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس کا حل بتایا۔ تو ایک ظلم کی شکایت۔ دوسری چیز، فتویٰ اگر کسی کو حاصل کرنا ہے فتوے کی غرض سے، استفتاء، مفتی کے پاس، عالم کے پاس، اس لیے کہتے ہیں نا کہ دنیاوی حساب سے کہ دو لوگوں کو حقیقت بالکل کھل کے بتانے کی تو صحیح علاج ہوگا، ڈاکٹر اور وکیل کو، تو اسلامی وکیل یعنی علماء، مفتیان کرام ہوئے، تو وہاں فتویٰ اگر حاصل کرنا ہے تو ایسے موقع پر بالکل کھل کے۔ اس لیے حضرت ابو سفیان کی بیوی حضرت ہند بنت عتبہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئی اور کہنے لگی کہ اللہ کے نبی، ابو سفیان خرچہ جو دیتے وہ پورا نہیں ہوتا، بہت کم خرچہ دیتے ہیں، تو کیا میں ان کے مال میں سے لے سکتی ہوں؟ ظاہر سی بات ہے یہ شوہر کی غیبت ہوئی، لیکن ان کو ایک مسئلہ معلوم کرنا تھا کہ حضور یہ بات ہو رہی ہے اصل میں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت دے دی کہ بھائی لے سکتی ہیں۔ تو الغرض عزیز بزرگوں، دوسرا مسئلہ جہاں غیبت کی جا سکتی ہے فتویٰ حاصل کرنا ہے۔ تیسرا مسئلہ، برائی کو دور کرنے کے لیے، بھئی ایک آدمی ہے شرابی ہے، کبابی ہے، زناکار ہے، اس میں وہ برائی ہے، ہمیں پتہ ہے کہ میں ان کے پاس لے جاؤں گا تو اس کی یہ برائی دور ہو جائے گی، یہ نیک بن جائے گا، اس برائی کو دور کرنے کے لیے اس کی برائی جا کے کر رہی کسی کے پاس کہ بھئی وہ آپ کے محلے میں نہیں رہتے، آپ کے پڑوس میں نہیں رہتے، وہ ہمارے بازو میں نہیں رہتے، وہ شراب بہت پیتے ہیں، تو آپ ذرا ان سے بات کی، تو یہ غیبت نہیں ہوگی، لیکن ایسے کے سامنے جو وہ حل کر سکتا، ایسا نہیں کہ پھر سب کے سامنے بیان کرتے۔ پھر تو الغرض، برائی دور کرنے کے لیے کسی کو راہ راست پر لانا ہے، وہاں غیبت کی اجازت ہے۔ چوتھی جگہ، کسی کی خیر خواہی ہو اور کوئی فتنہ فساد ہونے کا خطرہ ہو تو وہاں بھی غیبت کی اجازت ہے۔ جیسے منافقوں کی ساری شرارتیں صحابہ آ کر نبی کو بتاتے تھے کہ دیکھیں منافق یہ شرارتیں کر رہے، یہ فتنہ پھیلا رہے، تو ظاہر سی بات ہے وہ جو ان کی باتیں ہو رہی تھی وہ سب بیان کر رہے، لیکن فتنہ فساد دور کرنا تھا۔ چار باتیں۔ پانچویں بات وہی میں نے جو ابھی ذکر کی، مشورہ ہے، معاملہ ہے، ڈیل کرنی ہے، سودا کرنا ہے کسی جگہ پر، تو اس موقع پر بھائی آپ سے آ کر مشورہ کر رہے، تو ایسے موقع پر بالکل صاف صاف مشورہ دے دے وے، پانچ باتیں۔ چھٹی بات، فاسق اور فاجر اور بدعتی، ایسے شخص کی غیبت کرنا ہے، ایک آدمی کھلم کھلا شراب پیتا ہے، کھلم کھلا سود میں ملوث ہے، تو اس کی غیبت، یعنی جب اس کو خود کو اپنے گناہ کی چھپانے کی نہیں پڑی ہے، وہ بالکل عام و تھام کر رہا ہے، تو اس کی غیبت کرنے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ چھ باتیں۔ ساتویں جگہ، جہاں غیبت کی اجازت ہے، جیسے کچھ لوگ جو ہوتے ہیں ان کے نام کے بجائے ان کے کوئی برے لقب سے وہ مشہور ہو جاتے ہیں، جیسے مثال کے طور پر کوئی ناٹا ہے، کوئی لمبا ہے، کوئی کالا ہے، تب ان کا نام کوئی پہچانتا ہی نہیں، اب نام کہیں گے تو وہ علم نہیں ہوگا، پہچانیں گے نہیں، تب اس کے ساتھ ان کی صفت ذکر کر دی کہ بھائی وہ فلاں جو جن کو یہ کہتے تھے ہم لوگ، لیکن دل میں ان کی حقارت نہ ہو، ان کی برائی نہ ہو۔ جیسے میں آپ کو ذکر کروں، ہماری مسجد میں نماز پڑھتے تھے یوسف بھائی جو کھیڑا والے، آپ لوگ نہیں جانیں گے، لیکن اب میں کہوں گا ناٹے قد کے تھے، اللہ ان کی قبر کو نور سے بھرے، تو فوراً علم آ گیا، تو یہ برائی نہیں۔ اب ایک تعارف کروانے کی غرض سے یہ بات ذکر کی جا رہی، تو اگر تعارف کرنا کوئی مقصد نہیں، اور آخر میں کسی کو دینی اور دنیاوی نقصان سے بچانا ہے تو۔ لیکن یہ سب باتیں، غیبت کرنے کی اجازت ہے لیکن اس کی بھی تین شرطوں کے ساتھ کرے۔ جیسے کوئی مثال کے طور پر کوئی رشتہ طے ہوا ہے، اسی کا مشورہ کرنے کے لیے آیا ہے، اب اس کے سامنے اس کی جو برائیاں ہیں، جو نقص ہے کہ بھئی یہ خاندان ایسا ہے، یا یہ لڑکی ایسی ہے، یا یہ لڑکے کے اندر یہ عیب ہے، یہ کماتا ہی نہیں ہے، یہ آوارہ ہے، یہ بد چلن ہے، یہ فلاں ہے، تین شرطوں کے ساتھ کریں۔ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ نیت درست ہو، کسی کو آیا ہے تو پاڑ دینا مقصد نہ ہو، نیت درست ہو، ورنہ اکثر نیت کا فساد اس میں ہو جاتا ہے کہ ہم سے بہت برائیاں لی ہے، اب ان کے رشتے آنے دو، ایسی لگا لگا کے پیش کریں گے
जैसे होता है ना बाज मरतबा कि किसी, ये आमतौर पर मकानों में बहुत ज़्यादा होता है खरीदने फरोख्त करने में, जगहों के अंदर, बल्कि रिश्तों में भी होता है कि किसी जगह कोई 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 मकान है, अब पड़ोसी चाहता ही नहीं कि यहाँ कोई आए, तो बात फैला देगा, यहाँ तो डर है, यहाँ तो जिन्नात है, तो कुछ है नहीं है, लेकिन वो असल में खैर उसको पूछने, भाई मैं ये मकान लेना चाहता हूँ, आपका क्या मशवरा? नहीं नहीं मत आना, यहाँ तो बहुत डर है, वो कल भी यहाँ से निकले तो उनकी टांग खींच ली थी किसी ने, वो पीछे, तो ये अब अच्छी नीयत नहीं है, कुछ है नहीं, लेकिन कोई आवे ही नहीं, इसकी चीज़ बिकनी नहीं चाहिए। पहला मकसद ये हो, नीयत सही होनी चाहिए, नीयत अपनी देख ले। दूसरी चीज़, जितनी ज़रूरत हो उतनी, यानी जो टॉपिक पे आपके पूछा है, अगर आपसे पूछा है भाई लड़का कितना कमाता है, तो फिर यही शुरू कर दे, इतना ही बताए, या इसी तरीके से कोई और चीज़ का मशवरा किया, ऐसा नहीं एक बुराई को ऐप बनाया, लड़का तो कुछ भी नहीं कमाता है, और प्लस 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 ओ ढिगला लगा दिया। तो भाई जितना आपसे पूछा है उतना ही आप जवाब दीजिए। दो बातें, तीसरी बात यह है कि अगर इसकी वजह से कोई बहुत बड़ा फितना और फसाद होने वाला है, तो फिर खामोशी बेहतर है। कि अगर बहुत बड़ा फितना और फसाद हो जाएगा, भाई गीबत की इजाजत है, लेकिन बहुत बड़ा अगर फितना हो रहा है तो फिर खामोश रहे। तो अलगर्ज अजीज बुजुर्गों, ये रिश्तों के ताल्लुक से मैंने बात जिक्र की कि अगर किसी से मशवरा किया जावे रिश्ते के ताल्लुक से, तो ऐसे मौके पर अगर कोई ऐब है, कोई अच्छाई है, ऐसा नहीं कि सिर्फ ऐब ही बयान करे, भाई कोई अच्छाई है और आपको मालूम है कि ये बहुत अच्छा घर है, तो उनसे कहें कि नहीं बेहतर है। वरना क्या होता है आमतौर पर कि जब रिश्ता आया तो बाज़ लोग खामोश रहते और कुछ बयान नहीं करते कि अब इनका हो गया, पता नहीं क्या है मामला। जब निकाह हुआ या नहीं हुआ या टूटा, हमारे को तो पहले खबर थी, होते ना बास लोग, पहले ही खबर थी हमारे को तो यही होने वाला है, वो तो हमने आपको कहा नहीं। तो भाई आप, अच्छा ये जो लोग होते हैं ना, कुछ लोग आग लगाना समझते हैं, आग लगाना किसको कहते हैं, कुछ लोग होते हैं वो आग लगाने वाले, जो बोलेंगे कुछ नहीं लेकिन लगाएंगे बहुत खतरनाक, उनके बारे में छोड़ो ना यार, क्या बात करनी है उनके बारे में, ये जो जुमला बहुत खतरनाक है, छोड़ोने वाला जुमला, या तो जो है साफ साफ बोल दिए भाई ये है मसला, तो अब उसको तय करना है आगे करना है कि नहीं करना है, और ये जो आंख लगा के जो छोड़ा है कि छोड़ो ना, उनके बारे में क्या बात करनी, तो अब इसमें बहुत आ गया, अब वो यानी क्या हो, ऐसा तो क्या होगा कि ये कह रहे, इतने कितने घंटा ले होंगे। तो ये वो लोग होते हैं कि जो आपस में आग लगाने वाले होते हैं। तो अलगर्ज अजीज बुजुर्गों, जब अगर कोई चीज़ मालूम है तो उसके बारे में बयान कर देवे, खामहा की आग न लगावे, और फिर शादी तय हो जाने के बाद जब रिश्ता टूटे तो फिर इस किस्म की बातें फिर न करे कि हमें तो पहले ही पता था ये होगा ये होगा, तो पहले ही आप उसकी खैरखाई में जिक्र कर देते। चार बातें, आखिरी बात, खितबा, निकाह का रिश्ता भेजा है, मुजर्रदुन वादुन बिस्सवाद, ये सिर्फ निकाह का वादा है। देखिए अरब में क्या होता था, अरब में खितबा और खितबे के बाद सीधा निकाह, ये दो लफ्ज है, खितबा यानी रिश्ता भेजा, हाँ, फिर उसके बाद सीधे निकाह की मजलिस में मिलते थे। जैसे हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु हुजूर सल्लम की खिदमत में आए कि हुजूर, और शर्म की वजह से आप तो कुछ बोल भी नहीं पाए, अल्लाह के नबी सल्लम ने खुद पूछा कि अली शायद फातिमा के निकाह के लिए आए हो, रिश्ते के लिए आए हो, तो हजरत अली खामोश रहे, बस ये बात हुई, ये रिश्ता हो गया तय। अब सीधे कुछ दिनों के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको जमा कर लिया कि भाई निकाह का खुतबा, और अली और फातिमा का आज मैं निकाह पढ़ाता हूं। तो ये होता है अरब के अंदर, यानी ये है शरीयत के अंदर। अब मैं आपको जिक्र करूं हमारे यहां क्या क्या होता है। सबसे पहले आता है काओ, फिर आता है अटकाओ, फिर आती है कच्ची मंगनी, फिर आती है पक्की मंगनी, फिर एक और चीज ऐड हुई है, पक्की मंगनी के बाद सीधा निकाह नहीं हो रहा है आजकल, आज एक नई चीज ऐड हुई है, और वो है छुप के निकाह करना। छुप के निकाह करना ये आजकल बहुत ज्यादा हो रहा है नौजवानों के अंदर। ये इस चीज के कसूरवार सिर्फ और सिर्फ माँ बाप है, और कोई कसूरवार नहीं। छुप के निकाह करना कैसा होता है, जैसे लड़का और लड़की, लड़का दीनदार है, उसके अंदर खौफे खुदा है उसके दिल में, या लड़के जिसके दिल में खौफे खुदा है, अब दोनों की मंगनी कच्ची पक्की जो भी है वो तय हो गई है, तो अब लड़की वालों की या लड़के वालों की तरफ से फोर्स, रोटी खाने भेजना है, फिर जाओ ऊपर कमरे में चले जाओ, अब दोनों को मुलाकात है, यानी ऐसा लगता है कि ये बिल्कुल मियां बीवी ही हो गए,
ये मियाँ बीवी हो गए। मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी बेगैरती होगी, जितने भी इस चीज़ को जानते हैं और उस चीज़ पर राजी है, ये सब बेगैरत है। जब इंसान में से गैरत मर जाती है तो फिर कोई चीज़ बाकी नहीं रहती। इसके लिए बेहतर ये होना चाहिए, हुआ रिश्ता तय, पक्का हो गया, सब हो गई रिसर्च तहकीक, बस आओ अब निकाह पढ़ा देते हैं। अब भेजनी हो तो बाद में भेजना, जब भी भेजनी हो, छोटी है मोटी है जो भी है, तय करना है तैयारी करनी, सब तय कर लेना बाद में, लेकिन एक मर्तबा इनका निकाह तय करवा के इनको हलाल कर दीजिए, वरना माँ बाप इस गुनाह के अंदर पूरे पूरे शरीक होंगे, कसूरवार वो है। तो अगर छुप के निकाह कैसे करते हैं कि भाई लड़के ने किसी मौलवी साहब से बात की कि मौलवी साहब मेरा निकाह पढ़ा दो, ने इसलिए कि लड़की छुप के निकाह कर ले कि मेरे दो दोस्त आ जाएंगे और आप आ जाना और लड़की को भी बुला लूंगा और मेरा निकाह पढ़ा दो ताकि मेरा बातचीत करना उससे जायज हो जावे। निकाह हो जाएगा, लेकिन याद रखें ये चीज़ दुरुस्त और बेहतर नहीं है। सबसे पहली वजह हदीस की मुखालफत है। हदीस क्या कह रही है, आलिनु हाजन निकाह वजालूहु फिल मसाजिद, निकाह का ऐलान किया करो। निकाह ऐलान से होना चाहिए, ऐलान करने का मतलब मस्जिद में रखो ताकि जुम्मा की नमाज के बाद फौरन रखो और सबको पता चल जाए कि भाई ये फेटा पहन के आया, साफा पहन के आया, ये क्यों आज साफा पहन के आया, भाई इसका निकाह है, ओह तो सबको पता चल गया इसका इसलिए आए। तो ये है निकाह का ऐलान असल, इस तरीके से हदीस में बयान किया। तो सबसे पहली खराबी यह है कि निकाह का ऐलान नहीं होगा। दूसरी खराबी इसके अंदर जो दाखिल होगी वो ये दाखिल होगी, दूसरी खराबी यानी ये छुप कर निकाह करने के अंदर, कि लोग इसकी वजह से बदगुमान होंगे। बदगुमान होने का मतलब ये है भाई इसने तो ये समझ लिया कि मैंने अपनी बीवी को हलाल कर लिया, निकाह कर लिया अपने तौर पर, मैं तो पढ़ाता भी नहीं हूँ, आते हैं बहुत सारे और रो रो के जाते कि मुफ्ती साहब क्या करें, हमारे माँ बाप पढ़ाते ही नहीं है, उनको हम कह के थक गए लेकिन उनकी तैयारियाँ ही पूरी नहीं होती है क्योंकि सब दिखाना है समाज को। तो बेचारे रोते भी है, घबरा भी जाते कि अब क्या करें। अच्छा अब लड़का बात नहीं, ये समाज का जुल्म देखो आप, खाली समाज का जुल्म, लड़का अगर बात नहीं करता है तो लड़की वालों की तरफ से फौरन क्यों, तो रखता भी नहीं है, फिराने भी नहीं ले जाता, भाई कल निकाह कर दीजिए, वो आप जहाँ चाहेंगे वहाँ फिराने के लिए ले जाएगा। तो ये सब समाज का जुल्म है, इस चीज़ को हम ख़त्म करें और उनको जायज़ रिश्तों के। और याद रखें कि जब नाजायज़ चीज़ की बुनियाद, इसलिए आम तौर पर आजकल तलाक जल्दी होने की जो वजूहत सामने आ रही है वो ये है कि भाई मंगनी के अंदर वो सारी चीज़ों से फारिग हो चुके हैं, बीवी से जितनी गुफ्तगू बात मोहब्बत सब चीज़ों से फारिग हो गए, अब क्या है नवा शादी के बाद, क्या है नवा, तो वो कुछ भी नहीं होता, तो उसकी वजह से फिर लड़ाइयाँ शुरू होती हैं। इसलिए पुराने जो बुजुर्ग थे वो बड़े भी मौजूद है, वो बहुत समझदार थे, इस चीज़ों पर बहुत सख्ती से तंबीह किया करते थे निकाह से पहले, बल्कि टोक देते थे, जो कहते ना कि जमाई आया, कहा जमाई नहीं, मंगेतर है ये, अभी रिश्ता नहीं हुआ है, ये मंगेतर है, ये जमाई नहीं हो गया है। तो अलगर्ज दूसरा इसमें नुकसान ये होगा कि इसकी वजह से लोग आपको मालूम है निकाह हुआ, आप गाड़ी पर लिठा कर ले जा रहे, सब तो यही समझ रहे कि आपने कमरे में छुप के, सबको थोड़ी पता है, सारे के सारे बदगुमान होंगे इसकी वजह से। तीसरी बात जो बड़ी नामुनासिब है लेकिन मैं फिर भी कह रहा हूँ क्योंकि देख रहा हूँ समाज की हालत, इस वजह से मैं जिक्र कर रहा हूँ, जब इन दोनों ने निकाह कर लिया है, अपने ये मुलाकातें कर रहे हैं, बैठ रहे हैं, कमरे में मिल रहे हैं, अल्लाह ना करे अगर इन दोनों के दरमियान में अगर सोहबत हो गई और सोहबत की वजह से हमल ठहर गया, क्या होगा फिर इसका मसला। लड़का लड़की तो ये समझ रहे हैं कि हम दोनों एक दूसरे के हलाल है, सोहबत भी हलाल है हमारे लिए और हलाल भी है अगर उन्होंने निकाह कर लिया है तो, लेकिन वो जो तैयारी के लिए माँ बाप शर्म उसकी वजह से परेशान जो हो रहे थे, अब उस तैयारी का क्या करेंगे, कौन से चूल्हे में डालेंगे इस तैयारी को, अब क्या मतलब जो मुंह दिखाएंगे, जिस चीज़ को लोगों के दिखाने की खातिर वो कर रहे थे वो सार। और ये होता है, कोई मैं हवाई बातें नहीं कर रहा हूँ, देख रहा हूँ ये सारी चीज़ें, इसलिए आपके सामने जिक्र कर रहा हूँ। तो अलगर्ज अजीज बुजुर्गों इन चीज़ों पर बहुत ज़्यादा संजीदगी के साथ सोचने की ज़रूरत है, बेहयाई को ज़रा ही बर्दाश्त न करें। आप फौरन तय कर लीजिए कि भाई रिश्ता बिल्कुल पक्का हो गया है यानी काओ गया, और उसके बाद लड़का लड़की आगे मैं जिक्र करूंगा, देखना दिखाना कैसे होना चाहिए, बंद कमरे में नहीं, देखना दिखाना कैसे, वो आगे में जिक्र, और वो हो गया कंप्लीट, लड़का पसंद आ गया, लड़की पसंद आ गई है और दोनों के दरमियान में वादा हो गया, वल्लाहु आला मा नकूल वकील, कि हमारे दरमियान में पक्की बात। तो अब फौरन पहली फुर्सत में चाहिए कि भाई निकाह कब, कल रखना है, परसों रखना है या एक अठवाड़िया बाद रखना है,
ये चीज पहले तय कर लेवे। निकाह हो जाने के बाद आपको तैयारी करनी, आपको सोने का पलंग बिछाना बिछा देना, लेकिन अभी इनको हलाल कर दो, अभी इनको हलाल कर दो एक दूसरे के लिए। इसलिए इसकी खराबियां बहुत ज्यादा हो रही है। जाहिर सी बात है जब हलाल हो जाएंगे तो उनके लिए कोई अरज की बात नहीं, तो इसके लिए थोड़ी आसानी करें इस चीज के लिए। तो ये सब चीजें हो रही हैं आजकल। तो मैंने जिक्र काओ अटकाओ कच्ची पक्की, फिर ये खुफिया निकाह छुपके, फिर अब पूरा बैंड बाजों के साथ फिर निकाह होता है। तो इन चीजों का बोझ खत्म करें। तो आखिर में ये बात जिक्र की, अलखुतबतु मुजर्रदुन वादा बिज़वाज, खितबा ये सिर्फ निकाह का वादा है कि यहां निकाह करने की चाहत है। वलैसत ज़वाजन, ये शादी हरगिज नहीं है। लिजा यबकी कुल मिनल खातिब वल मखतूबा, इसलिए खातिब यानी रिश्ता भेजने वाला और जिसको रिश्ता भेजा है, लड़का और लड़की, अजनबी यानी लाखर, दोनों एक दूसरे के लिए अजनबी है, अजनबी है दोनों एक दूसरे के लिए। चलती औरत पर निगाह डालना जैसा हराम है, मंगेतर पर भी निगाह डालना इसी तरीके से हराम है। उससे बात करना, बंद कमरों में बेहयाइयां करना और बेगैरती करना, इसलिए जब किसी समाज में से, लोगों में से जब गैरत मर जाती है तो फिर कोई चीज समझ में नहीं आती। भाई गैरत वालों की बात है ये, तो जिनके अंदर गैरत बाकी हो तो वो सब चीजें समझेंगे। गैरत ही अगर खत्म हो जावे तो फिर उनको कुछ भी समझाओ फिर ये कहेंगे मुफ्ती साहब तो गांडे पागल, उनको थोड़ी कुछ समझ पड़ जाए समाज में क्या चलता है अभी, तो वो नहीं समझ में आएगी, क्यों, गैरत खत्म हो गई है उनकी। तो अलगर्ज अजीज बुजुर्गों, हलाल, हलाल के अंदर अल्लाह ने बरकत रखी है, हलाल के अंदर अल्लाह ने इज्जत रखी है, और हलाल के अंदर पाकीज़गी है। अल्लाह से दुआ है अल्लाह इन बातों पर हमें सही माना में अमल की तौफीक अता फरमाए। اللهم لك الحمد كما أنت أهل، فصل على محمد كما أنت أهل، وفعل بنا ما أنت أهل، فإنك أهل التقوى المغفرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا رب. ہماری اس چینل کو الانوار میڈیا کو سبسکرائب کرے، ویڈیو اگر پسند آئے لائک کرے، कमेंट्स करें, और अपने दोस्त अहबाब में एक सवाब की नीयत से ज़रूर शेयर करें, और हमें दुआओं में ज़रूर याद रखें।